तो हेलो एवरीवन। और यहाँ पर मेरे पास जो है जो Redmi ईयरफोन्स है जो रिसेंटली लॉन्च हुआ है, तो वो मेरे पास आ चुका है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग, देखेंगे इसके फीचर्स और साथ साथ कंपेयर करेंगे जो मेरे पास Realme Buds क्लासिक है उसके साथ, दोनों कंपैरिजन भी करेंगे। और साथ ही साथ मैं इसका एक गिव अवे भी करूँगा जिसका डिटेल्स मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊँगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए गिव अवे के डिटेल्स के लिए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये है हम लोग का Redmi ईयरफोन्स का ऑटो पैकेजिंग। तो इसका चलिए पहले देखते हैं कुछ फीचर्स जो इसमें लिखे हुए हैं। तो इसमें है आपको हाई रेस ऑडियो मिल जाता है और एल्युमिनियम का साउंड चैम्बर और ये लाइट वेट है। और यहाँ पर आपको इसमें बैक में देखें तो इसका जो मंथ एंड ईयर ऑफ मैन्युफैक्चर है वो जून 2020 का है और इम्पोर्ट है वो जुलाई 2020 का है। और यहाँ पर ये एक नया चीज़ देखने को मिला है, जो इसका कंट्री ऑफ ओरिजिन है वो चाइना नहीं होकर वियतनाम है। तो ये भी अच्छा है। और इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो वियतनाम का ही है। तो ये नॉन चाइना है, यानी चाइनीज प्रोडक्ट बिल्कुल नहीं है। और साथ ही साथ यहाँ पर इसका एक यहाँ पर बैग में लोगो भी दिए, वो स्क्रैच एंड चेक का दिया हुआ है। तो मैं इसको एक करके दिखाऊंगा कि ये ओरिजिनल है कि नहीं। तो चलिए बस अब हम लोग इसको बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। तो इस बॉक्स सबसे पहले आपको इसमें ये जो ईयर टिप्स है, ईयर कैप्स दिए हुए एक्स्ट्रा 2 सेट है वो है। इसके अलावा आपको इसमें ये ईयरफोन्स है तो मैंने रेड कलर का मंगवाया है, तो उसको पहले इसकी साइड में रख देते हैं। और इसमें क्या है, और इसमें कुछ ये डॉक्यूमेंटेशन दिए हुए हैं, छोटा सा यूजर मैनुअल, बस दैट्स इट और कुछ नहीं है, ऐसे खाली है ये। तो हम लोग थोड़ा बॉक्स को साइड में रख लेते हैं। और ये यहाँ पर से हम लोग पहले ईयरफोन को निकालते हैं कि कैसा है। और कुछ खास पैकेजिंग नहीं है, तो जैसा कि देखते हैं ये ईयरफोन है। और यहाँ पे इसको एक कागज़ से इसको रैप किया गया है। तो इसको चलिए हम लोग इसको खोलेंगे। खोलने से पहले हम लोग सबसे पहले इसका दिखाता हूँ आपको ये कैसा दिखता है। तो यहाँ पर आपको ये 2 मेटल के कैप्स दिए, मेटल बॉडी है यहाँ पर, एल्यूमिनियम बॉडी। और यहाँ पर आपको ये एंटी वैक्स कोटिंग दी हुई है, जो कि आपको मीट वर्ल्ड ड्राइवर उसमें भी दी हुई थी। और साथ ही साथ आपका जो यहाँ पर इसका है वो आपका गोल्ड प्लेटेड है। और साथ ही आपको यहाँ पर रेडमी का ब्रांडिंग भी दिया हुआ है, जो कि भी काफ़ी अच्छा है। तो अभी इसको खोल के इसका जो वायर क्वालिटी है वो पूरा प्लास्टिक बिल्ड है। तो देखते हैं कैसे ये वर्क करता है। तो चलिए हम लोग इसको ओपन करते हैं और इसको साउंड चेक करते हैं कैसा है। तो अब बात कर लेते हैं इसके और भी कुछ। इसमें आपको यहाँ पे एक माइक का ये दिया हुआ है यहाँ पर। इसमें ये आपको एक सिंगल इनलाइन है, जिसमें आपको बटन दिया हुआ एक हाइब्रिड बटन है। इससे आप प्ले, पॉज, नेक्स्ट ट्रैक और गूगल असिस्टेंट भी खोल सकते हैं। और ये एल शेप का जो कनेक्टर है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो जैसे तो यहाँ पर तो जल्दी इजली बेंड भी होता है पर जल्दी टूटता नहीं है। तो अब इसको हम लोग लगाते हैं और मैं आपको कुछ सुनाता हूँ। तो मैं यहाँ पर मेरा मोबाइल है, इसमें कनेक्ट कर रहा हूँ। अब मैं सुनाता हूँ इसको यहाँ पर। तो इसका साउंड काफ़ी सही है। तो चलिए इसको मैं आपको नेक्स्ट टैप करके दिखाता हूँ। तो एक बार सिंगल टैप करने पर ये प्ले हो जाएगा और सिंगल टैप करने पर ये पॉज भी हो जाएगा। अब जब इसको हम लोग डबल टैप करते हैं तो ये नेक्स्ट गाना चेंज हो जाएगा। और अगर ट्रिपल टैप करेंगे तो ये आपको वापस प्रीवियस टैप पे चल जाएगा। और अगर थोड़ा देर इसको टैप होल्ड करके रखेंगे तो आपका ये गूगल असिस्टेंट को ओपन कर देगा। तो गूगल असिस्टेंट यहाँ पर आप जैसे देख सकते हैं ये ओपन हो गया है। तो इस तरह से वर्क करता है।
और अगर बात करें इसके साउंड की, तो इसका जो साउंड है वो मुझे काफ़ी पसंद इम्प्रेस कर रहा है। जो इसका साउंड बहुत अच्छा खासा लाउड है और क्लियर है। जो मैंने इसको टेस्ट किया अभी, तो इसका बहुत ही ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर साउंड आ रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं जो ये हम लोग का बॉक्स है ये वाला, इसमें जो आपका वेरीफाई वाला है, तो इसको मैंने स्क्रैच कर लिया। तो इसको कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने me.com/वेरीफाई किया हुआ है और यहाँ पर मैंने डाला हुआ पहले से, बस वेरीफाई करना है। तो मुझे लगता है हम लोग यहाँ पर अभी सर्वर बिजी इसका चल रहा है, तो थोड़ा बाद मैं इसको ट्राई करके दिखा दूँगा अगर वर्क करता है तो। अगर नहीं वर्क करता तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ओरिजिनल है सब चीज़। और साथ साथ आप लोग इसमें आपको ये हाई रेस ऑडियो भी मिल जाता है, जो काफ़ी क्लियर साउंड प्रोवाइड करता है। तो गाइस, अब मैं वीडियो थोड़ी लंबी होने के कारण मैं जो Realme बड्स का कंपैरिजन था इस Realme ईयरफोन्स के साथ, उसका एक अलग से वीडियो बना दूंगा। और साथ साथ मैं एक और वीडियो भी बना दूंगा जिसमें मैं कंपेयर करूंगा Redmi ईयरफोन्स को यहाँ पर जो Redmi का डुअल ड्राइवर ईयरफोन्स है उससे। और साथ साथ तो ये सब वीडियो को देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं गिव अवे के बारे में, जिसको मैं ऑलरेडी अनाउंस किया था वीडियो के स्टार्टिंग में। तो मैं यहाँ पर 2 Redmi ईयरफोन्स और एक Realme बड्स क्लासिक का गिव अवे करूँगा। तो गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको करना कुछ नहीं है, सिंपली इस वीडियो में और जो अगला वीडियो है Realme बड्स क्लासिक और Redmi ईयरफोन्स का डिफरेंस वाला जो मैं अपलोड करूँगा, दोनों में एक एक कमेंट करना है और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। और मैं दोनों वीडियो से 3 विनर्स को पिक करूँगा, रैंडम विनर्स को पिक करूँगा जिसको मैं करूँगा। और साथ ही साथ आपका गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको 4 अक्टूबर 2020 तक का टाइम है, तो आप ज़रूर से पार्टिसिपेट कीजिए। और मैं फाइनली 4 अक्टूबर को 3 रैंडम विनर्स को सेलेक्ट करूँगा और मैं उनको मेल कर दूंगा। और फाइनली तो दैट्स इट गाइस। तो गिव अवे में जो से पार्टिसिपेट कीजिएगा और मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे हेल्दी और बाय बाय।